हेलो दोस्तों, सर्दियों के उतार चढ़ाव के मौसम में इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। सर्दी में खांसी जुकाम सभी से राहत देने वाली ये रेसिपी है। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में 2 चम्मच देसी घी को ऐड कर रहे हैं। देसी घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। और हमने यहाँ पर लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, जिसमें हमने 8 से 10 काजू, 8 से 10 बादाम और 20 से 25 किशमिश को लिया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी इच्छा अनुसार और भी ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पर काजू और किशमिश को इस तरह से 2 से 3 टुकड़ों में काट लिया है। घी को गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर देंगे और धीमा फ्लेम पर ही हम यहाँ पर 1 मिनट के लिए काजू और बादाम को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। 1 मिनट में ही यहाँ पर ड्राई फ्रूट जो है रोस्ट हो चुके हैं। हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे किशमिश। तो किशमिश को हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्की से ही गर्माहट के साथ किशमिश जो है जल्दी भुनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर आधा सेकंड के लिए हम यहाँ पर किशमिश को रोस्ट कर लेते हैं। तो लीजिए, किशमिश भी यहाँ पर रोस्ट हो चुकी है। हम यहाँ पर ऐड करेंगे 1/3 कप नारियल, जिसको हमने यहाँ पर घर में जो नारियल होता है उसी को हमने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। तो आप यहाँ पर बड़ा बड़ा नारियल को कद्दूकस करिएगा, इससे जो है बहुत ही अच्छा इस तरह से टेस्ट आएगा। तो नारियल को हम यहाँ पर गैस को ऑफ करने के बाद ही ऐड करेंगे, क्योंकि नारियल को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। बस हम यहाँ पर गरम गरम ड्राई फ्रूट्स में इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर अच्छे से नारियल हल्का सा रोस्ट हो जाएगा। बस इतना ही नारियल को हमें यहाँ पर भूनना होता है। तो लीजिए, ड्राई फ्रूट मेवा यहाँ पर सारे भून चुके हैं। हम यहाँ पर इसको एक अलग बर्तन में निकाल कर रख लिया है। अब हम उसी कढ़ाई में यहाँ पर 1/3 कप देसी घी को ऐड कर रहे हैं, जिसमें हमने 2 चम्मच के करीब देसी घी को बचा लिया है। इसको हम बाद में यूज करेंगे ज़रूरत पड़ने पर। और यहाँ पर घी को गर्म होने के बाद 2 कप हम यहाँ पर बाजरे का आटा ऐड कर रहे हैं। आटे को हमने यहाँ पर पहले ही छान कर रखा हुआ था और गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखते हुए आटे का हल्का सा कलर चेंज होने तक हम यहाँ पर भूनकर तैयार करेंगे। तो हमें यहाँ पर आटे को ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं भूनना है और ना ही बिल्कुल हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम पर आटे को भूनना है। हमें यहाँ पर बिल्कुल धीमा फ्लेम करते हुए ही आटे को धीरे धीरे भूनकर तैयार करना है। लगभग हमें यहाँ पर आटे को 10 से 12 मिनट लगेंगी और इतना ही फ्लेम आपका गैस का होना चाहिए, तभी आटा आपका बिना जले यहाँ पर अच्छे से भुनकर तैयार होगा। तो हम यहाँ पर लगातार चलाते हुए इसको 10 से 12 मिनट के लिए जब भून लेंगे, तब यहाँ पर आटे का हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा। तो आटे का हल्का सा कलर यहाँ पर चेंज हुआ है, लेकिन हमें यहाँ पर जो बचा हुआ घी है वो यहाँ पर ऐड करना है, क्योंकि हमें यहाँ पर थोड़ी सी घी की कमी लग रही है। तो इसलिए हमने यहाँ पर घी को बचा के रखा हुआ था। बाजरा के आटे में हम यहाँ पर एक साथ ज़्यादा घी ऐड नहीं कर सकते, इसी तरह हमने यहाँ पर ऐड करते हुए आपको परफेक्ट क्वांटिटी के साथ इन लड्डुओं को हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, आप 2 चम्मच घी में ही यहाँ पर एकदम परफेक्ट यहाँ पर जो आटा है वो हो गया है गीला। गैस का फ्लेम ऑफ करते हुए हम यहाँ पर आटे को दूसरे बर्तन में निकाल कर ठंडा होने छोड़ देते हैं। तो लीजिए, आटा यहाँ पर हल्का सा ठंडा हो चुका है, एकदम से पूरा ठंडा हमें नहीं करना है। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे गुड़। तो गुड़ को हमने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है और 1/3 कप ही हम यहाँ पर पहले गुड़ को ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही गुड़ ऐड करें। तो हम यहाँ पर पहले थोड़ा गुड़ ऐड कर रहे हैं। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर चेक करने के बाद और भी गुड़ को ऐड कर सकते हैं। तो गुड़ को आप यहाँ पर हल्का गरम यहाँ पर आटा हो तभी यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें गुड़ अच्छे से मेल्ट होने के साथ यहाँ पर अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा, बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो लीजिए, यहाँ पर गरम लग रहा है तो हम पहले स्पैचुला से ही इस तरह से इसे मिक्स करेंगे, बाद में हाथों से रब करते हुए अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इस तरह से गरम गरम में ही गुड़ को मिक्स करने से आपका बहुत ही आसानी से मेल्ट होते हुए आटे के कड़ में जो है गुड़ का टेस्ट ज़रूर आएगा। तो लीजिए, इस तरह से यहाँ पर गुड़ जो है इस स्पैचुला से मिक्स करने के बाद हाथों से भी मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर हमें थोड़ा गुड़ का टेस्ट कम लग रहा है, तो हम यहाँ पर 1/3 कप ही गुड़ को कद्दूकस करके और ऐड कर रहे हैं। तो लीजिए, यहाँ पर अच्छे से फिर से गुड़ को हाथों से मिक्स कर देते हैं।
तो हमें यहाँ पर मिक्स करने के लिए थोड़ा बर्तन पड़ गया है छोटा, तो हम यहाँ पर इस मिक्सचर को उसी कढ़ाई में दोबारा से ट्रांसफ़र कर लेते हैं, जिससे हम यहाँ पर आसानी से गुड़ को आटे में अच्छे से मिक्स कर पाएँ। तो आप पहले से ही यहाँ पर बड़े बर्तन का यूज़ कीजिएगा और यहाँ पर अच्छे से हाथों से इस तरह हमें यहाँ पर करते हुए आटे को मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड, ये बाजरा आटा के लड्डू बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। आप इन्हें सर्दियों में या उतरती चढ़ती सर्दियों में ज़रूर बना के एंजॉय करें। इससे आप और आपके बच्चे खांसी जुकाम सभी से बचे रहेंगे और खाने में भी बेहद ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। तो हमने यहाँ पर सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स होने के बाद हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट जो थे उनको ऐड कर दिया है। 3 से 4 इलायची को कूट कर ऐड कर दिया है और अच्छे से सभी में इनको मिक्स कर लेते हैं। तो ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आप इसमें गोंद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मिंगी, सफ़ेद तिल, किसी भी ड्राई फ्रूट्स का आप इसमें अपनी इच्छा अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी को अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड, आपको हमारी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक बार लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। आपके एक लाइक से हमें ये पता चलता है कि आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं और हम आपके लिए इसी तरह की रेसिपीज़ लाते रहेंगे। तो यहाँ पर हम लड्डू बनाकर एक बार देख लेते हैं कि लड्डू हमारे चिकनाहट के साथ यहाँ पर तैयार हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर लड्डू अगर आपका इस तरह से थोड़ा चटका हुआ बनकर तैयार हो रहा हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लड्डुओं को इसी तरह भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये यहाँ पर इसी तरह भी सेट हो जाएंगे, लेकिन हम इन्हें एकदम चमकदार और अच्छे से टेस्ट के साथ बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर 2 से 3 चम्मच देसी घी को और ऐड कर दिया है और दोबारा से इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड, लड्डुओं में घी की क्वांटिटी तो आप अच्छे से ही रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर लड्डू जो है टेस्टी घी और ड्राई फ्रूट से ही बनकर तैयार होंगे। तो हम यहाँ पर अच्छे से सभी को मिक्स कर लिया है। अब इसके हम यहाँ पर लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। तो आप यहाँ पर देखिएगा कितने चमक के साथ यहाँ पर लड्डू बनकर तैयार होंगे और बहुत ही आसानी से आप दोनों हाथों से इस तरह से लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर लड्डू बनाते बनाते घी जो है हाथों में आने लगा है और लड्डुओं में कितनी अच्छी सी यहाँ पर घी की शाइन भी आ चुकी है। और जितना हम इन लड्डुओं को गोल शेप में लेते आएंगे उतना ही यहाँ पर घी अच्छे से निकल कर आ जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पर घी की क्वांटिटी परफेक्ट होने के साथ ही यहाँ पर टेस्टी सा ये लड्डू बनकर तैयार है। इसी तरह के यहाँ पर टेस्टी लड्डू आप आसानी से मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरह हम यहाँ पर सभी लड्डुओं को इसी तरह बांधकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड, अगर आप दोनों हाथों से लड्डू ना बना पाए तो आप यहाँ पर एक हाथ से भी लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार ये टेस्टी से लड्डू आपको सर्दी खांसी जुकाम सभी से यहाँ पर बचा कर रखेंगे। उतरते चढ़ते मौसम में आप यहाँ पर एक लड्डू खाइए और दिन भर आप फ्री रहिए, बिल्कुल ना खांसी होगा ना जुकाम होगा। बाजरे का लड्डू आप यहाँ पर चलते फिरते एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार टेस्टी गजब ये लड्डू बनकर तैयार होते हैं। आप एक बार इनको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड, आपको हमारी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ एक बार कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। टेस्टी से मज़ेदार ये मिनटों में बनने वाले लड्डू आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आपके घर में सभी को बेहद ही पसंद आएंगे। सर्दियों में इनका मज़ा एक बार ज़रूर लेना चाहिए। सो फ्रेंड, आपको हमारी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ एक बार लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस भी ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फिर से हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।